अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने जा रहे हैं एडालिन सिरप के ऊपर। एडालिन सिरप किस लिए इस्तेमाल होता है, इसे इस्तेमाल करने का तरीका क्या है और ये कितनी उम्र तक दे सकते हैं और किस हिसाब से देना है और इसकी डोज क्या है और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो एडालिन सिरप एक कफ़ सिरप है जो कि बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है और खुश्क खांसी के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर बलगमी खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका फार्मूला क्या है? इसका फार्मूला है एमाइनोफाइलिन, डायफिड्रामीन, एसीएल और है अमोनियम क्लोराइड। इसमें 3 किस्म के फार्मूले, अमोनियोफाइलिन, डायफिड्रामीन, अमोनियम क्लोराइड, और ये 120 ml में आता है फॉर रिलीफ ऑफ प्रोडक्टिव कफ। ये मैक्टर कंपनी का है। इसके बाद बलगम निकालने वाले खांसी की दवा है, बलगम खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये अगर आपको पुरानी से पुरानी खांसी हो, बलगमी खांसी हो, छाती जकड़ जाती हो, छाती में बलगम जम जाती हो, तो ये सिरप आप इस्तेमाल करें। इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है? इसको इस्तेमाल का तरीका यह है कि इसके 2 चम्मच आपने पानी में हाल करके दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करना है। हाफ़ गिलास पानी का लेना है, ठीक है, नीम गर्म पानी होना चाहिए, उसमें अच्छी तरह मिक्स करके और ये आपने इस्तेमाल करना है। और ये आप कितनी उम्र के बच्चों को दे सकते हैं, तो बड़ों को कितनी, ये आपने 2 साल से कम उम्र के बच्चों को बिल्कुल भी नहीं देना। अगर आपने देना भी है तो किसी डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक देना है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं देना। 2 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों को देना है। 2 से 6 साल की उम्र तक के बच्चों को आधा चाय का चम्मच, उसके बाद 6 साल से लेकर 12 साल की उम्र तक 1 चाय का चम्मच, और 12 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों को आपने 2 चाय के चम्मच देने हैं। पानी में मिक्स करके अच्छी तरह फिर पिलाना है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं पिलाना। ऐसे पिला सकते हैं लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत कम आता है। पानी में मिक्स करके पिलाएंगे तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का सिरप है। ये आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगा। मैक्टर कंपनी का बहुत अच्छी कंपनी है और इसकी प्राइस की बात करें तो 150 रुपये में आपको ईज़िली मिल जाएगा। बहुत ही मयारी सिरप है और बहुत ही अच्छा सिरप है, बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट है और मयारी प्राइस में है। तो आप इसको एक बार लाजमी ट्राई करें। अगर आपकी खांसी ख़त्म नहीं हो रही तो इसको एक बार लाजमी इस्तेमाल करें, इससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा आपको। शुक्रिया, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।